हेलो फ्रेंड, आई एम डॉक्टर सैम। आज मैं आपको बीपी के बारे में बताऊंगा कि बीपी किस तरह से लिया जाता है और हमें उस बीपी लेने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, बीपी इंस्ट्रूमेंट हमारा होता है ये, और इसमें क्या क्या होता है वो हम आपको बताएंगे। ठीक है, ये होता है हमारा बीपी का, जिसे हम आर्म बैग भी कहते हैं। ये माइक्रोमीटर हो गया और ये क्लॉक वाइज मीटर हो गया। और ये होता है हमारा मरकरी सिलेंडर। ठीक है, मरकरी सिलेंडर में जब एयर जाती है तो मरकरी ऊपर जाती है। ठीक है, उसके हिसाब से हम डायस्टोलिक और सिस्टोलिक नापते हैं उसका कि किस तरह से कि डायस्टोलिक क्या है और सिस्टोलिक क्या है। ठीक है, और इसके लिए हमें जो हमारे पास दो टाइप के इंस्ट्रूमेंट होते हैं, एक होता है मैनुअल और एक होता है डिजिटल। मैनुअल में हमें स्टेथोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है, डिजिटल में हमें स्टेथोस्कोप की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, अब मैं आपको बीपी किस तरह से लिया जाता है वो मैं आपको प्रोसेस उसका बताऊंगा। ठीक है, हम सबसे पहले बेबी कप को पेशेंट के हाथ पे बांधेंगे। अब बेबी कप बांधने का तरीका क्या होता है, सबसे पहले हम पेशेंट का हाथ बिल्कुल सीधा रखेंगे, ना कि इस तरह से बिल्कुल सीधा। ठीक है, ताकि हमारा जो ब्लड की सर्कुलेशन वो बिल्कुल सीधी रहे। ठीक है, और ये जो ये होते हैं ट्यूब जो होते हैं, कोई इधर साइड बांध देता है, कोई इधर साइड बांध देता है, तो इस तरह से नहीं बनते, बिल्कुल बिल्कुल बीच में होनी चाहिए। ठीक है, इसको बांधने का तरीका बिल्कुल सेंटर में, उसको ना कि ज़्यादा ढीला हो ना ज़्यादा टाइट हो। ठीक है, 2 उंगली का फासला इतना कि ठीक है, उसको बीच में रखने के बाद हम इस पर ब्रेक आर्टरी पे चेस्ट पीस डायग्राम को अब इसके ऊपर रखेंगे, चेस्ट पीस डायग्राम। अब हल्के हल्के इसको ब्रेकल आर्टरी पे रखना है और इसको हम हल्का हल्का पंप करेंगे। ठीक है, स्लोली और ज़्यादा कितना जाएगा इसका प्रेशर 180/200 तक जाएगा, बस इससे ज़्यादा ऊपर लेंगे फिलहाल। ठीक है, 200 के बाद हम इसको अब क्लॉक बाई हल्के हल्के यूज़ करेंगे, इसको 90 लॉक इसको स्लो करेंगे। फिर देखिए इसमें पहला साउंड जो होगा वो उसका सिस्टोलिक का होगा। ठीक है, पहला साउंड हल्का टिक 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 जैसा साउंड आता है क्लॉक का, उसी टाइप का इसके अंदर हल्का सा साउंड आएगा स्टेथोस्कोप के अंदर। तो जो पहला साउंड होगा वो सिस्टोलिक का होगा, जो लास्ट साउंड होगा वो डायस्टोलिक का होगा। ठीक, 1 2 3। ठीक है, अब हम इसको पंप करेंगे, हमारी मरकरी ऊपर जाएगी, इसे एक्युलेशन प्रेशर कहते हैं। अभी हमारा प्रेशर मरकरी ऊपर जा रही है, ज़्यादा से ज़्यादा हम 200 तक ले जाएंगे इसको। फिर उसके बाद स्लोली क्लॉक वाइज इसको नीचे डाउन करेंगे। ठीक है, जैसे स्लो जा रही है, अब पहला साउंड जो होगा वो हमारा सिस्टोलिक होगा और लास्ट बीट जो होगी उसकी साउंड की वो हमारा डायस्टोलिक होगा। ठीक है, ये इनका कभी कभी बीपी लेते टाइम ऐसा होता है कि हमारा एक्युलेशन प्रेशर जो होता है वो हिल जाता है। जैसे कि पेशेंट कभी हाथ हिला देता है तो उससे रीडिंग हमारी बिल्कुल ठीक नहीं आती है, या तो बढ़ जाता है, बढ़ हुआ दिखाएगा, या फिर मरकरी ऊपर चली जाएगी या फिर नीचे, ऐसा कुछ होता है। इसे कभी बीपी में तो हमारे हाथ हिलना नहीं चाहिए, या फिर हमारा इंस्ट्रूमेंट कभी इधर से उधर हिला, ऐसा नहीं होना चाहिए कि उससे बीपी एक्यूरेट नहीं आ पाता मैनुअल से भी। तो डिजिटल वाले तो वो होते ही, डिजिटल वाले में ये होता है कि कभी भी उसका बीपी एक्यूरेट दिखाते ही नहीं। जैसे कि हम इससे ले लेंगे कि 120/80, अभी जो इनका बीपी आया हमारा, इनका 120/80 बीपी था, तो ये नॉर्मल उसमें था। पर अगर हम डिजिटल से लेंगे तो या तो उसमें 135/70 या 65 और बीपी वाली प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसमें वो एक्यूरेट डिजिटल वाले में कभी भी एक्यूरेट बीपी नहीं दिखाता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें।